गले को हल्का सा सिकोड़ करके श्वासों को अंदर खींचना है और पूरा श्वास अंदर खींच लेने के बाद ठुड्डी को गले से लगा करके कुछ देर सांसों को अंदर ही होल्ड करना है, जितना आपके अंदर सामर्थ्य हो। जब लगे कि श्वास को हम अंदर नहीं रोक सकते हैं, तब ठुड्डी को सीधा करेंगे, दाएं नासिका को बंद करके श्वास को बाहर रिलीज कर देंगे। जब हम गले को सिकोड़कर श्वास अंदर खींचते हैं तो एक अलग तरह का आवाज गले से आना चाहिए, ऐसे।